ଘଟିଛି। 9 ଘଣ୍ଟାର ଅଧିକ ହନ୍ତସନ୍ତ ରେଳଯାତ୍ରୀ ଲିଖିତ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ପରେ ହଟିଲା ରେଳ ରୋକ। ରାଉରକେଲାରେ ଖୋଲିଲା ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରଥମ ମିଲେଟ୍ ସଖି କାଫେ। ଉତ୍କଳ ସାଂସ୍କୃତିକ ପରିଷଦ ପକ୍ଷରୁ 2 ତାରିଖରେ ଗରିମା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ। ରାଜସ୍ଥାନ ପରିଷଦ ପକ୍ଷରୁ ରଙ୍ଗରଙ୍ଗ ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆୟୋଜିତ। ରାଉରକେଲା ସହରରେ ଭଞ୍ଜ ଭବନ ନିକଟସ୍ଥ ପ୍ରଦର୍ଶନୀ ପଡ଼ିଆରେ କେନ୍ଦ୍ର ଆଦିବାସୀ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟ ଅନ୍ତର୍ଗତ ଟ୍ରାଇଫେଡ୍ ଏବଂ ରାଉରକେଲା ଇସ୍ପାତ କାରଖାନା ସହଯୋଗରେ ରାଉରକେଲାଠାରେ ଉଦ୍ଘାଟିତ ହୋଇଛି ଆଦି ମହୋତ୍ସବ। ଏହି ମହୋତ୍ସବ 8 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଚାଲିବ। ଏହା ମାଧ୍ୟମରେ ଆଦିବାସୀମାନଙ୍କର କଳା, ସଂସ୍କୃତି ଓ ପରମ୍ପରା ପ୍ରଦର୍ଶନ ସ୍ୱରୂପ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସମେତ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ସାମଗ୍ରୀର ବିକ୍ରୟ ଓ ପ୍ରଦର୍ଶନ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। ସ୍ୱାଧୀନତାର ଅମୃତ ମହୋତ୍ସବ ପାଳନ ଉପଲକ୍ଷେ ଆୟୋଜିତ ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଓଡ଼ିଶାରେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ରାଉରକେଲାରେ ଆୟୋଜିତ ହେଉଛି। ଏଥିରେ ଆଦିବାସୀମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ବିଭିନ୍ନ ସାମଗ୍ରୀ ଯଥା ଜୈବିକ ଉତ୍ପାଦ, ଚିତ୍ରକଳା, ହସ୍ତତନ୍ତ, ବାଉଁଶ ସାମଗ୍ରୀ ସମେତ ବିଭିନ୍ନ ଖାଦ୍ୟ ସାମଗ୍ରୀର ବିକ୍ରୟ ଓ ପ୍ରଦର୍ଶନ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଆକର୍ଷଣ ରହିଛି। ଏହି ଉଦ୍ଘାଟନୀ ଅବସରରେ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ନିଖିଲ ପବନ କଲ୍ୟାଣ, ରାଉରକେଲା ଅତିରିକ୍ତ ଜିଲ୍ଲାପାଳ, ରାଉରକେଲା ପୋଲିସ ଏସ୍ପିଙ୍କ ସମେତ ଟ୍ରାଇଫେଡ୍ର ମହାପ୍ରବନ୍ଧକ ରାହୁଲ ରାୟ ପ୍ରମୁଖ ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ। ଏହି ଅବସରରେ ରଙ୍ଗାରଙ୍ଗ ଓଡ଼ିଶୀ ନୃତ୍ୟ ପ୍ରଦର୍ଶନ ଅନ୍ୟତମ ଆକର୍ଷଣ ଥିଲା। ଏହି ମହୋତ୍ସବର ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଦିନରେ ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମମାନ ଆୟୋଜିତ ହେବ। ବେସିକାଲି ଜଏଣ୍ଟ ଏଫର୍ଟ ଅଫ୍ ଟ୍ରାଇଫେଡ୍ ଆଣ୍ଡ ରାଉରକେଲା ଷ୍ଟିଲ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟ। ଆଉ ଆଇ ସପୋଜ୍ ରାଉରକେଲା ଷ୍ଟିଲ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟର ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ରାଉରକେଲା ଷ୍ଟିଲ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ହାଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁଟେଡ୍ ଟୁ ଦିସ୍ କଂଗ୍ରିଗେସନ୍ ଅଫ୍ ଟ୍ରାଇବଲ୍ସ ଫ୍ରମ୍ ଅଲ୍ ଓଭର୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଆଣ୍ଡ ଟୁ ଶୋକେସ୍ ଦେୟର୍ କଲ୍ଚର୍, ତାଙ୍କ କଲ୍ଚର୍, ତାଙ୍କର ଟ୍ରେଡିସନ୍, ତାଙ୍କର ୱେ ଅଫ୍ ଲାଇଫ୍, ତାଙ୍କର ଡିଫରେଣ୍ଟ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟସ୍, ତାଙ୍କର ଫୁଡ଼୍ ହ୍ୟାବିଟ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଇନଫ୍ୟାକ୍ଟ ଏଇଟା ଗୋଟେ ପ୍ରୟାସ ବିକଜ୍ ୱି ନୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଜ୍ ଅ କଣ୍ଟ୍ରି ଯେଉଁଠିକି ଡାଇଭର୍ସିଟିରେ ୟୁନିଟି ଅଛି। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଅଲ୍ସୋ ସିମିଲର୍ ଏଫର୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଆଟ୍ ଦ ସେମ୍ ଟାଇମ୍ ଟ୍ରାଭେଲ୍ସମାନଙ୍କୁ ମେନ୍ ଷ୍ଟ୍ରିମ୍ରେ ଆଣିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ଏଫର୍ଟ। ଲୋକଙ୍କୁ ଏ ସନ୍ଦେଶ ଯିବ ଯେ ଇଣ୍ଡିଆର କଲ୍ଚରାଲ ଡାଇଭର୍ସିଟି, ଇଣ୍ଡିଆର ଡିଫରେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍ର ଟ୍ରେଡିସନ୍ସ, ଆଉ ନିଜ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଭେଦଭାବ ଆମର ଥାଏ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଷ୍ଟେଟ୍ସର, ଡିଫରେଣ୍ଟ ରିଲିଜନ୍ସର, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ୱାନ୍ ୱେ ଅଫ୍ ଗେଟିଂ ଏକ୍ରସ୍ ଦୋଜ୍ ବ୍ୟାରିୟର୍ସ ବଢ଼ିବ। ମାନେ ସେମାନେ ଏଠିକି ଆସିବେ, ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ଜିନିଷଗୁଡ଼ାକ ଏଇଠି ଏକ୍ଜିବିଟ୍ କରିବେ, ତ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ବି ଆନ୍ ଏନକରେଜମେଣ୍ଟ ଫର୍ ଦେମ୍, ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ମିଳିବ। ଆଉ ପ୍ରତିବର୍ଷ ଯଦି ମାନେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଜାଗାରେ ଏଗୁଡ଼ାକ ଅର୍ଗାନାଇଜ୍ ହେବ, ଦେନ୍ ତାଙ୍କର ବି ଗୋଟେ ଇଚ୍ଛା ମାନେ ଥିବ ଯେ ଆମ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ CSR ଆମେ ଅଲୱେଜ୍ କରୁଛୁ। ଆମର ଯେଉଁ ପେରିଫେରିଆଲ୍ ଏରିଆଜ୍ ଅଛି ସେଇଠି ଆମେ ସଦାବେଳେ ଏଫର୍ଟ କରୁ ଯେ ହାଉ ଟୁ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ ଦ କ୍ୱାଲିଟି ଅଫ୍ ଲାଇଫ୍ ଅଫ୍ ଆର୍ ପିପଲ୍ ଇନ୍ ଦ ପେରିଫେରିଆଲ୍ ଏରିଆଜ୍, ଯେଉଁଟାକି ବେସିକାଲି ଟ୍ରାଇବାଲ୍ ଏରିଆ। ଆଜାଦି କା ଅମୃତ ମହୋତ୍ସବ ଆନ୍ଦ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଆମର ଆଦି ମହୋତ୍ସବ ଯେଉଁ ଆଦି ଆରମ୍ଭ ହେବାକୁ ଆସିଲା, ଟ୍ରାଇଫେଡ୍ ଅର୍ RSP ମିଶି କରିଛନ୍ତି, ବହୁତ ଭଲ କଥା। ଆଗରୁ ବି ଆଜାଦି କା ଅମୃତ ମହୋତ୍ସବରେ ଆମର NTPC ବି ଗୋଟେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ କରିଛନ୍ତି ଟ୍ରାଇବାଲ୍, ସେମାନଙ୍କୁ ମିଶିକି କେମିତି ଆମେ ସମସ୍ତଙ୍କର କଲଚର୍ କେମିତି ଦେଖାଇବ, ଗୋଟେ ସମସ୍ତେ ମିଶିବାକୁ ଗୋଟେ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ କେମିତି ଦେବ, ଆଜି ରାଉରକେଲାରେ ହେଉଛି ଖୁସିର କଥା। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି, ସହଯୋଗ କରିବେ ଆଣ୍ଡ ଏନକରେଜ୍ କରିବେ, ବିକଜ୍ ପୁରା ରାଜ୍ୟରୁ, ବାହାର ରାଜ୍ୟରୁ ବି ଆସୁଛନ୍ତି ଟ୍ରାଇବାଲ୍ ଲୋକମାନେ, ଆଉ ସେମାନଙ୍କର ସଂସ୍କୃତି ଦେଖାଇବ, ତାଙ୍କର ଆକ୍ଟିଭିଟିଜ୍ କିମ୍ବା ତାଙ୍କର କ୍ରାଫ୍ଟସ୍ ବି ଦେଖାଇବ। ସୋ ଇଟ୍ସ ଏ ଭେରି ଗୁଡ୍ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ। ଆଗରୁ ସେଇଭଳିଆ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ କୋଭିଡ୍ ଟାଇମ୍ରେ କରିପାରୁନଥିଲୁ, ସୋ ନାଓ ୱି ଆର୍ କମିଂ ବ୍ୟାକ୍ ଟୁ ନର୍ମାଲ୍ ସି, ହୋପ୍ଫୁଲି ଆମେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ବି ଏଇଭଳିଆ ଆଉ କିଛି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଆମେ ହାତକୁ ନେଇଛୁ। ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଗୁଡ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି, ସେଇ ଠିକ୍ କହିଛନ୍ତି। ଆଗରୁ ଅଲମୋଷ୍ଟ କ୍ୱାର୍ଟରଲି 3-4 ମନ୍ଥରେ ଗୋଟେ ଥର ଏଇଭଳିଆ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କରୁଥିବ କିମ୍ବା ଅନ୍ୟ କିଛି ସଂସ୍ଥା କରୁଥିବେ, ଲଙ୍ଗ୍ ଗ୍ୟାପ୍ ହେଇଯାଇଛି। ଆଣ୍ଡ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଦେଖିଲେ କଳାକାରମାନଙ୍କୁ ବି ଯେଉଁ ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ମିଳୁଥିଲା ସେଇଟା ବି ପୁରା ବନ୍ଦ ହେଇଥିଲା। ସୋ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ ଏ ୱେ ଭେରି ନେସେସରୀ, ଯେମିତି ଥିଏଟର୍ସ ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି ସିନେମାମାନଙ୍କ ପାଇଁ, ତାପରେ ମେଳା ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି, ସୋ ଅଲ୍ ଦିସ୍ ଥିଙ୍ଗ୍ ସୁଡ୍ କମ୍ ବ୍ୟାକ୍। ହୋପ୍ଫୁଲି କୋଭିଡ୍ର ଆଉ ଥରେ ଆମକୁ ଇସ୍ୟୁ ହେବ ନାହିଁ, ଆଣ୍ଡ ଯେମିତି ଯେତିକି ଟାଇମ୍ ଲସ୍ ହେଲା 2 ମାସର, ଆମକୁ ଏଇ 3-4 ମାସରେ ଆଉ ଥରେ ରିକୁପ୍ କରିଦେଲେ ଭଲ ହୁଅନ୍ତା। ହୋପ୍ଫୁଲି ୱି ୱିଲ୍ ବି ଏବଲ୍ ଟୁ ଗେଟ୍। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଭେରି ମଚ୍।
देखिए ये भारत सरकार की एक अनूठी पहल है जिसके अंतर्गत कि देश भर के आदिवासी जितने भी जनजातीय लोग हैं जो कि अलग अलग हस्तशिल्प के कार्यों में लीन हैं, चाहे वो हस्तशिल्प हो या हथकरघा सेक्टर हो। अब चूंकि हमारे पिछले 2 साल से आपको भी पता है कि कोविड के कारण सबसे ज़्यादा मार जो है इन हस्तशिल्प हथकरघा आदिवासी भाइयों बहनों पे पड़ी है, तो भारत सरकार की इस पहल के अंतर्गत हम लोग देश भर के जो भी हस्तशिल्पी जनजातीय लोग हैं उनको हम एक जगह एक मंच प्रदान करते हैं जहाँ पर कि वो आकर के अपनी कला का प्रदर्शन करते हैं। यहाँ पर लोग आते हैं, उनकी कला को देखते हैं, जहाँ पर डेमोन्स्ट्रेशन स्टॉल्स है वहाँ पर आप देख सकते हैं कि वहाँ पर डेमोन्स्ट्रेट होता है कि कैसे एक ढोकरा बनता है, कैसे एक सौरा पेंटिंग बनती है या कैसे एक वर्ली पेंटिंग बनती है, तथा अनेकों प्रकार के अलग अलग जो भी हस्तशिल्प के कार्य हैं वो सारे वहाँ पे होते हैं। तो उसको देख करके इस पर्टिकुलर कला जो भी है, इस पर्टिकुलर क्राफ्ट है, इसके बारे में अवेयरनेस फैलती है और उसके बाद फिर ये जो एग्जीबिशन कम सेल है यहाँ पे लोग आकर के उस कला को न सिर्फ अप्रिशिएट करते हैं उस कला को खरीद भी सकते हैं। तो कोई एक जो दूर कहीं शायद जंगल में बैठ के NTFE प्रोडक्ट जो कलेक्शन कर रहे होते हैं या फिर उससे शायद आप देखेंगे कि एक कैसे स्याली के पत्तों को लेकर के उससे आजकल बायोडिग्रेडेबल जो प्लेट्स हो रही हैं, क्योंकि एक प्लास्टिक आज तो हमारे रिसर्च में मिल गया है कि प्लास्टिक आज हमारे माइक्रोप्लास्टिक्स ब्लड सैंपल से भी मिल रहा है। यहाँ पर पूरे देश भर से कलाकार आए हुए हैं जो कि आपके असम से लेकर के चंडीगढ़ से लेकर के जम्मू कश्मीर से लेकर के फार साउथ से भी हमारे पास में लोग आए हुए हैं। सभी जनजातीय लोग हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। यहाँ पर लगभग 200 से ऊपर जनजातीय लोग जुड़े हुए हैं और वो अपनी ना सिर्फ ट्राइबल कला का प्रदर्शन कर रहे हैं, वो अपने ट्राइबल खान पान का भी प्रदर्शन कर रहे हैं, जिससे कि एक कंप्लीट उनके एक ट्राइबल कल्चर हमें दिखता है यहाँ पे और डिपिक्ट होता है। तो उससे काफ़ी उनको बढ़ावा मिलेगा और ये हमारी सभी की उम्मीद है। हम लोग जो राउरकेला में हमारा आदि महोत्सव हुआ है वो ट्राइपेड के साथ में राउरकेला स्टील प्लांट है वो हमारे साथ में पार्टनर कर रहे हैं। शुरुआत से ही उनका काफ़ी कोऑपरेशन रहा है और मैं आज ऑन बिहाफ ऑफ एवरीबडी हमारी एंटायर टीम की तरफ से RSP को भी थैंक यू बोलना चाहूँगा कि इस ये पूरा जो ये संध्या है ये उनके बिना उनके कोऑपरेशन के बिना पॉसिबल नहीं हो पाती। और हमारी इतने दूर से जो भी ट्राइबल लोग आए हुए हैं, जो भी कारीगर आए हुए हैं, उन सभी का धन्यवाद। बामरा स्टेशन ने विभिन्न ट्रेन रहणी दाबी को नहीं स्थानीय बासिंदा रेल रोक प्राय 9 घंटा पर हटिछि। रेल कर्तृपक्ष लिखित प्रतिश्रुति पर रेल रोक कर स्थानीय बासिंदा हटिथिले। अन्यपक्षे बुधवार सकाळु अपराह्न प्राय 4 पर्यंत झारसुगुड़ा राउरकेला मध्यरे एकाधिक ट्रेन चलाचल बातिल बा आंशिक बातिल जोगु रेलयात्री माने डह डह खरारे समस्या पड़िथिले। आंदोलनकारी माने किछि ट्रेन रहणी सहित अन्य दाबीरे बुधवार सकाळु विरोध प्रदर्शन करि धारणारे बसिबा सह रेल रोक करथिले। यहाँ रेलवायर व्यापक क्षति होइथिबा सूचना मिलिछि। राउरकेला सहर रे खोलिला मिलेट शक्ति कैफे। ओडिशा पुष्टि शस्य मिशन मिशन शक्ति विभाग आनुकूल्य स्थानीय कोइल नगर ठारे एही कैफे खोलिछे। एहा हेउछि सुंदरगढ़ जिलार प्रथम मिलेट शक्ति कैफे। बुधवार दिन सुंदरगढ़ जिलापाल निखिल पवन कल्याण एहार उद्घाटन करिछन्ति। बिश्रा अंचल दिव्यज्योति महिला स्वयं सहायक गोष्ठी को एही मिलेट शक्ति कैफे परिचालना दायित्व दि जाइछि। सुंदरगढ़ जिले में मांडियार प्रस्तुत खाद्य को प्रोत्साहित कराउछि। जिलार ब्लॉक स्तर में मिलेट शक्ति टिफिन सेंटर खोला जाउथवा बेले राउरकेला सहर में आज गोटे कैफे खोला जाइछि। यहाद्वारा जनसाधारण को पोषणयुक्त खाद्य मिलवा सह एथरे महिला स्वयं सहायक गोष्ठी को जोड़ा जाए सेमानकर जीविका को सुनिश्चित कराउछि बोली कहिछन्ति सुंदरगढ़ जिलापाल निखिल पवन कल्याण। मिलेट शक्ति कैफे में मांडियार प्रस्तुत विभिन्न प्रकार जलखिया और कुकीज मिल पार सेथरे रहिछि बिस्कुट मिक्सचर कुर्मा सेओ मुड़की चाउमिन निमकी मंडा पिठा आरिसा पिठा बादाम पकोड़ा छतुआ सूप पिज्जा चा कॉफी। एहा सह घरे विभिन्न खाद्य प्रस्तुति पई मांडिया चूना जन्हा चूना बाजरा चूना सुआ चाउल कांगु चाउल कोदो चाउल बार्नार्ड मिलेट चाउल एवं ब्राउन टॉप मिलेट चाउल आदि मिलिबो। ओडिशा पुष्टि शस्य मिशन अधीन सुंदरगढ़ जिलार सर्वाधिक 11 ब्लॉक रे वर्तमान मांडिया सहित विभिन्न पुष्टि शस्य चाष कर 2021-22 3849 हेक्टर जमि में 8000 अधिक चाषी पुष्टि शस्य चाष करते। गत किछि दिन तले सुंदरगढ़ जिलार राजगांगपुर
प्रथम मिलेट शक्ति टिफिन सेंटर खोला जाइथिला। यहाँ पर पर्यायक्रमे कुआर मुंडा नुआगा हेमगिर लेफ्रीपड़ा ब्लॉक रे टिफिन सेंटर खोला जाइछि। एक कार्यक्रम रे राउरकेला अतिरिक्त जिलापाल तथा महानगर निगम कमिश्नर डाक्टर शुभंकर महापात्र, जिला समाज मंगल अधिकारी प्रवासिनी चक्र, जिला मुख्य कृषि अधिकारी प्रदीप कुमार साहू, पानपोस उपजिलापाल दौलत चंद्रकार, राउरकेला महानगर निगम डेप्युटी कमिश्नर सुधांशु कुमार भोई एवं ओडिशा पुष्टिशस्य मिशन जिला प्रकल्प अधिकारी निकिता महापात्र प्रमुख उपस्थित थिले। सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में एकमात्र ऐसा डीलर जहां पे आप टीवीएस राइडर, अपाचे लिमिटेड एडिशन, टीवीएस जुपिटर 125cc अन्य वाहन के साथ आसानी से उपलब्ध कर सकते हैं। जी हां, इतना ही नहीं, हर टू व्हीलर खरीदी के साथ आपको मिलेगा हेलमेट और फ्यूल बिल्कुल फ्री। आपसे अनुरोध है कि आप हमारे शोरूम विजिट कीजिए जो कि है त्रिदेव होटल और सर्किट हाउस के पास पानपोस्ट चौक राउरकेला में। बुकिंग के लिए संपर्क करें 8114372181 पर या फिर 9078988824 पर। यूनिक टीवीएस। सोना दिलों को करीब लाता है। सोना ही पीढ़ियों को जोड़ता है। सोना ही नए रिश्तों को समेटता है। सोना ही रिश्तों के धागे को मजबूत करता है। सोना रिश्तों को जोड़ता है। सोना ही लम्हों को रोशन करता है। ज्वेलर्स ऑफ जनरेशन, जय हिंद एंड सन्स ज्वेलर्स, मेन रोड राउरकेला। गजानन वैरायटी स्टोर, ए हाउस ऑफ रेडीमेड गारमेंट, टेक्सटाइल एंड साड़ीज, जेंट्स लेडीज व किड्स का फैमिली फैशन स्टोर। जेंट्स और लेडीज की रेडीमेड गारमेंट्स में आपको चाहिए जो गजानन वैरायटी स्टोर में सब है वो। महिलाओं के लिए ब्राइडल साड़ी, लहंगा, सिल्क एंड फैंसी कॉटन संबलपुरी साड़ियाँ ही साड़ियाँ एवं सलवार सूट का लेटेस्ट कलेक्शन। रेमंड, सियाराम, अरविंद जैसी प्रसिद्ध कंपनियों की सूटिंग शर्टिंग, केलर, लोमेन, इंटेग्रिटी, ड्यू, क्लासिक पोलो, जॉकी आदि कंपनियों के मेंस वेयर, लेडीज वियर, बॉयज, गर्ल्स एंड किड्स पार्टी वियर का सुपर कलेक्शन। याद रखे, हमारी कोई ब्रांच नहीं है, ओनली एंड ओनली गजानन वैरायटी स्टोर, पावर हाउस रोड, राउरकेला। मोबाइल नंबर 9437043135। मैं काढ़ा के बारे में बता रही हूँ कि आज की जो महामारी का जो समय चला है, लोग सोचते हैं कि हम ऐसा क्या खाएं या क्या पिए, तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम बहुत सारे लोगों का देखते हैं, चाहे रामदेव बाबा का भी देखते हैं। हम लोग देखिए इतने बड़े बड़े ऋषि मुनि सब बनाते हैं, तो मेरा अनुभव है कि जो घर में हम उपयोग करते हैं, चाहे बच्चों के लिए, चाहे बड़ा के लिए, अपने शरीर की रक्षा सुरक्षा के लिए, और अभी जो भी पी रहे हैं, कोई बोलता है मेरा पेट दर्द ठीक हो गया, कोई बोल रहा है मेरा खांसी ठीक हो गया, बोले मेरे को छाती में दर्द था मुझे उससे आराम हुआ, मुझे सुन के मतलब बहुत ही राहत मिलता है कि सही में मतलब बड़ा मुश्किल से एक संजीवनी की तरह काम करेगा। तो मैं तो सोचती हूँ कि इसको सबको पीना चाहिए और पी के इसका लाभ बताएं। काढ़ा बना के तो बहुत फायदा बुझाता है, आपसे पानी की तरह वो भी कम गया है, दवा दे दे के हम परेशान थे लेकिन कम गया है, इसी से पैर के दर्द भी कम गया है, खांसी भी कम गया है। इसमें अभी है जैसे तुलसी पत्ता है, पुदीना पत्ता है, तेज पत्ता है, दालचीनी, हल्दी पाउडर, सौंठ और डली मिश्री है, लेमन पाउडर, नींबू का रस, लवंग, गोलकी, अजवाइन और छोटी इलायची। यही दे कि सब कोई भाई अपना ध्यान रखें भाई, हर कोई हर कुछ नहीं बना पाता है,
लोग सोचते हैं हम बनाएंगे, लेकिन ऐसा लगता है कुछ अच्छी चीज़ बन गई तो सबके घर घर जाए और सबको इसको पाएं, हम पिए मतलब, और इसका जो भी लाभ नुकसान, और अगर उनको फ़ायदा हो रहा तो वो दूसरे को भी दें और बताएं ज़रूर से। मैं चाहूँगी कि हर किसी को घर घर मिले और हर कोई पिए, इसका लाभ उठाए। सुंदरगढ़ जिले रे एकमात्र डीलर जोंठी आपनो टीवीएस राइडर अपाची लिमिटेड एडिशन टीवीएस जुपिटर 125cc अन्य वाहन सह सहजरे उपलब्ध पाई परिवे। जे कोनोसी टू व्हीलर किनिले ता सह हेलमेट एवं फ्यूल संपूर्ण मागणा। आपनको अनुरोध कि आपण माने आमो शोरूम विजिट करंदु जहा कि त्रिदेव होटल एवं सर्किट हाउस पाखरे अछि पानपोस चौक राउरकेला रे बुकिंग करिया पई आज ही संपर्क करंतु 8114372181 किंबा 9078988824 रे। यूनिक टीवीएस सहरर अन्यतम सामाजिक सांस्कृतिक अनुष्ठान उत्कल सांस्कृतिक परिषद पक्षरु उत्कल दिवस पालन उपलक्षे आयोजित हेबो गरिमा आसंता 2 तारिख दिन सिविक सेंटर ठारे हेबाकु थिबा एही कार्यक्रम रे ओडिशार कला संस्कृति और परंपरा संपर्कित विभिन्न प्रदर्शन और कार्यक्रम आयोजित होबोली परिषद पक्षर एक सांबादिक सम्मेलन रे सूचना दिया जाय छे। एथरे परिषदर अध्यक्ष सुनील कायल और साधारण संपादक शंकर जेना एवं अन्य माने उपस्थित थिले। लक्ष्य तो आम उत्कल दिवस उपलक्षे ही आम कार्यक्रम रोच कला संस्कृति ऐतिह जो ओडिशार आगामी दिन में धीरे धीरे लोप पाइबार लगुच्छी ताकू उज्जीवित करने आम परवर्ती पीढ़ी को बार्ता देवाई आमर जहाँ कला संस्कृति परंपरा अच्छी केमी आगामी पीढ़ीर लोकलोचन को आड़ापी आम प्रयास रही आमर यह प्रयास को सफल करमर गरिमा पर सब सदस्य मानक अवदान रणु ये 2 तारिख दिन जो कार्यक्रम अच्छी निश्चय निरा कार्यक्रम रही मुख्य आकर्षण रमर शक्तिपीठ प्रमुख शक्तिपीठ को आम प्रदर्शन प्रमुख शक्तिपीठ को प्रदर्शन करा जीवो गोटे मंच रे तार बैकग्राउंड सांगे बहुत किसी आम प्रयास रखीचु बट आम आज एक्सपोज करने चाहून तेणु आपण मध्यम कौचु जो आम बहुत किसी कार्यक्रम सही अच्छी जोटा कि निश्चय मनोरंजन कर सहित किसी आपण को शिक्षा भी दबो। राउरकेला सहरर अन्यतम सामाजिक सांस्कृतिक अनुष्ठान राजस्थान परिषदर स्वर्ण जयंती पालन उपलक्षे रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित हो जाइछि। 1949 मसीहा मार्च 30 तारीख रे तत्कालीन एकाधिक राजांक द्वारा शासित राज्यगुडीको एकत्रित करी राजस्थान राज्यर गठन ओ स्थापना करा जायथिला। तेणु प्रतिवर्ष मार्च 30 तारीख रे राजस्थानी माने राजस्थान राज्य गठनर स्मृतिचारण करिबा सह विभिन्न कार्यक्रम आयोजन करछन्ति। एक क्रम रे राजस्थान परिषद पक्षरु राउरकेला सहरर अमर भवन परिसर रे राजस्थानी नृत्य सहित अन्यन सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रदर्शन होइथिला। एथिरे परिषदर कर्मकर्ता और सदस्य मानंक समेत सेमानंक परिवार वर्ग सामिल होइथिले। राजस्थानी संगीत और राजस्थानी नृत्य परिवेषण बेस आकर्षणीय होइथिला। गोपाल बगड़िया पूर्व अध्यक्ष तथा संरक्षक राजस्थान परिषद, और हमारा आज जो है स्वर्ण जयंती राजस्थान परिषद की है, उसके अंतर्गत हम राजस्थान दिवस आज मना रहे हैं। राजस्थान दिवस राजस्थानियों का बहुत बड़ा गर्व है। 30 मार्च 1949 को हमारा पहली बार राजस्थान परिषद का गठन हुआ, ये राजस्थान प्रदेश का, और तब से हम लोग इसको बड़े धूमधाम से मना रहे हैं। और आज हम लोगों ने इसको बहुत अच्छे से मनाने के लिए कलकत्ते से बिमल जी को बुलाया गया है, प्रदीप जी निर्मल को, और उनके ट्रिप को बुलाया गया है। और हमारा कार्यक्रम जैसा आपने भी महसूस किया होगा और देखा होगा, हम लोगों का कार्यक्रम आज बहुत ही सफल है। मैं एक राजस्थान के बारे में कहना चाहूँगा, राजस्थान री धरती सोनारू जड़ी, राजस्थान री धरती सोनारू जड़ी, रूपा से जड़े आसमान, रंग रंगीलो प्यारो लाग माना मारो राजस्थान। तो हर किसी को जो राजस्थानी है उसको राजस्थानी होने पे गर्व है, उसको उसका राजस्थान बहुत बहुत प्यारा है। हम उत्कल प्रदेश में जरूर रहते हैं और इसकी माटी को सम्मान करते हैं, चंदन की तरह लेप लगाते हैं, लेकिन फिर भी हम राजस्थान को भी उतना मान करते हैं जितना हम उत्कल को करते हैं,
जय भारत, जय उत्कल, जय राजस्थान। देखिए आज हम लोगों ने हमारे जितने भी पुराने कोषाध्यक्ष थे उनको भी हम लोगों ने आज सम्मानित किया है। ये प्रथम किसी भी संस्था के इतिहास में हो रहा है कि कोषाध्यक्ष को भी सम्मानित किया जा रहा है। भूतपूर्व अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सचिव को तो किया जाता था, लेकिन सचिव जो हमें कोषाध्यक्ष अपनी सेवाएं देते थे उनको याद नहीं किया जाता। हमने एक परंपरा डाली है और हमारे जितने भी आज 50 वर्षों में कोषाध्यक्ष हुए हैं उनको सम्मानित किया गया है। और हमने दो दिन पहले एक कॉम्पिटिशन का आयोजन किया था और उसमें जो बच्चे प्राप्त किए थे सफलता, आज उनको हम लोगों ने सम्मान दिया है। और राजस्थान दिवस अपने आप में ही एक उत्सव है और उसका पालन करने के लिए हम लोग सबको आमंत्रित। हम लोगों का स्वर्ण जयंती के लिए दिल में बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम सोचे हुए हैं। हम लोग जहाँ तक संभावित तिथि हमारी हुई है 28 अप्रैल, 29 अप्रैल, 30 अप्रैल और 1 मई, उसमें हम राजस्थान की ही पूरा उतारना चाहते हैं। हम वहाँ के खान पान, कपड़े पहनावे, नृत्य गीत संगीत सब, और राजस्थान दिवस अपने आप में ही एक उत्सव है और उसका पालन करने के लिए हम लोग सबको आमंत्रित किए थे। और हमारा कार्यक्रम आगामी दिन में क्या स्वर्ण जयंती के लिए और क्या क्या प्रोग्राम, हम लोगों का स्वर्ण जयंती के लिए दिल में बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम सोचे हुए हैं। हम लोग जहाँ तक संभावित तिथि हमारी हुई है 28 अप्रैल, 29 अप्रैल, 30 अप्रैल और 1 मई, उसमें हम राजस्थान की ही पूरा उतारना चाहते हैं। हम वहाँ के खान पान, कपड़े पहनावे, नृत्य गीत संगीत सबको यहाँ लाना चाहते हैं। कठपुतली का डांस, कालबेरिया, घूमर, और वहाँ के जो राबड़ी होती है, जो वहाँ का कचौड़ी होता है, जो मावे की कचौड़ी होती है, उनको यहाँ बनाएंगे, सबको खिलाएंगे। और 2000 किलोमीटर जो हमारा राजस्थान है उसका स्वाद यहाँ लोगों को मिल जाए, ये हमारा हार्दिक प्रयास रहेगा। और राजस्थान से भी हम राजस्थान जो कल्चरल वहाँ विभाग है उसके संयोजन से एक टीम को बुलाएंगे जो कि वहाँ की कला संस्कृति को यहाँ प्रदर्शित करेगी और लोगों को राजस्थान का आभास दिलाएगी।